السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل ترهبون به عدو الله وعدوكم صدق الله العظيم. تمام تعریف حمد و ستائش اللہ رب العزت کے لیے سزاوار ہے، جہانوں کا وہ خالق ہے، مالک اور خالق ہے، اس کی قدرت کے پاس ہے، اس کے اسماء حسنا ہے، وہ بڑا رحیم، بڑا شفیق، بڑا مہربان ہے، اپنی مخلوق کو وہ رزق پہنچاتا ہے، ان کی تمام ضروریات کو پوری کرتا ہے، وہ مالک یوم الدین ہے، ہم گواہی دیتے ہیں کہ اس کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں. درود و سلام ہو حضرت محمد مصطفیٰ احمد المصطفیٰ خاتم الانبیاء رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. سورہ انفال کی ایک مشہور آیت میں نے پڑھی ہے، جس میں اللہ تعالیٰ نے حکم دیا ہے کہ وَأَعِدُّوا لَهُمْ مَا اسْتَطَعْتُم مِّن قُوَّةٍ وَمِن رِّبَاطِ الْخَيْلِ تُرْهِبُونَ بِهِ عَدُوَّ اللَّهِ وَعَدُوَّكُمْ. یہ آیت خاص جہاد کے پس منظر میں نازل ہوئی ہے اور دشمنوں کے مقابلے میں مسلمانوں کو تیار رہنے کا اس میں حکم دیا گیا ہے. فرمایا گیا ہے کہ تم لوگ اپنے آپ کو پوری طاقت اور قوت کے ساتھ تیار رکھو، اور گھوڑوں کو اپنے تیار رکھو جہاد کے لیے، تاکہ دشمن جو تمہارے بھی ہیں اور اللہ کے بھی دشمن ہیں ان کے اوپر تمہاری حیبت تاری رہے. اس آیت کی تفسیر تو عام طور پر وہی ہے جو تمام تفاسیر میں لکھی ہے، کہ اس میں جہاد کے لیے تیار رہنے کا حکم ہے، مملکت اسلامیہ کو جنگی اعتبار سے ہمیشہ مستعد، ایکٹیو اور الرٹ رہنے کا اس کا حکم دیا گیا ہے. لیکن یہ وہ زمانہ تھا جبکہ دشمن کا مقابلہ صرف ہتھیار سے اور گھوڑوں سے ہی کیا جاتا تھا. اب جبکہ زمانے میں کافی تبدیلیاں آ چکی ہیں اور اب گھوڑے کوئی معنی نہیں رکھتے، اور وہ زمانے کے پرانے ہتھیار جیسے تیر ہے، تلوار ہے، اس کی کوئی خاص قدر و قیمت میدان جنگ میں محسوس نہیں ہوتی. اب یہ جدید ٹیکنالوجی کا زمانہ ہے، جدید ہتھیار کا زمانہ ہے، جس کے اندر ہتھیار یا گھوڑے جس سے اگر مراد کیے جائیں تو میزائل ہوں گے، بم ہوں گے، لڑاکا طیارے ہوں گے، اور وہ تمام عسکری سائنسی علوم ہوں گے جس سے جہاد کیا جائے، جنگ کی جائے، جس سے مملکت اسلامیہ کی حفاظت کی جا سکے، اسلام اور مسلمانوں کی حفاظت کی جا سکے، وہ تیاری کرنے کا اس میں حکم ہے. لیکن اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جدید ٹیکنالوجی کے ہتھیار کو کیسے حاصل کیا جائے؟ کیا اس کو ایسے ہی خرید کر رکھ لیا جائے؟ تو بات بالکل صاف اور آیا ہے کہ اس کے لیے مسلمانوں کو سائنس اور ٹیکنالوجی میں مہارت حاصل کرنی پڑے گی، تعلیم کے اندر آگے بڑھنا پڑے گا، علم کے میدان میں مسلمانوں کو اتنی فوقیت حاصل ہونی چاہیے کہ وہ جدید سائنسی تقاضوں کو پورا کر سکے، جدید جنگی تقاضوں کو پورا کر سکے، جدید حفاظتی تقاضوں کو پورا کر سکے، اور دین اسلام کی نہ صرف یہ کہ حفاظت کر سکے بلکہ اس کے غلبے کے لیے پوری جدوجہد اور کوشش کر سکے. عام طور پر کسی بھی ملک کا ہر عام شہری فوجی تربیت تو حاصل نہیں کرتا، ایک مخصوص طبقہ ہوتا ہے جو کسی ملک کی سرحدوں کی حفاظت کے لیے ہمیشہ مستعد رہتا ہے. لیکن اس کے علاوہ دنیا میں بہت سے ایسے میدان ہیں جس میں انسانوں کی خدمات کے لیے کئی محکمے چاہیے، اور ہر محکمے کے لیے دور حاضر میں تعلیم سب سے زیادہ ضروری ہے.
اس وقت ملت اسلامیہ کا ایک بہت بڑا پرابلم ہے کہ ہم بہت پچھڑے ہوئے ہیں، ہمارے کئی مسائل ہیں، بے شمار مسائل، تعلیم کے اعتبار سے ہم پیچھے ہو گئے، معاشی اعتبار سے پیچھے ہو گئے، تجارتی اعتبار سے پیچھے ہو گئے، سماجی اعتبار سے پیچھے ہو گئے، غرض یہ کہ سماج میں، سوسائٹی میں، کلچر میں جو مقام مسلمانوں کو ہونا چاہیے تھا اس میں مسلمان کا کسی بھی فیلڈ میں کوئی مقام نہیں۔ ان تمام بیماریوں کا ایک بنیادی علاج یہی ہو سکتا ہے کہ مسلمان سب سے زیادہ تعلیم کے اوپر توجہ دیں، عصری تعلیم بھی حاصل کریں اور ساتھ ہی ساتھ دینی تعلیم بھی حاصل کریں۔ اسی لیے جو لوگ عقل و شعور رکھتے ہیں، مسائل کے اوپر گہری نظر رکھتے ہیں، دینی اور اسلامی طور پر وہ گہری نظر رکھتے ہیں، انہوں نے یہ بتایا ہے کہ مسلمانوں کا سائنسی علوم میں، جدید علوم میں آگے بڑھنا بھی ضروری ہے اور اسلامی اور دینی اور ایمانی تربیت کا ہونا بھی ان کے لیے بہت ضروری ہے۔ یہ دونوں فیکٹرز ہیں، یہ دونوں فیکٹرز مل کے جب تک کہ کام نہیں کریں گے، اگر مسلمان صرف دینی علوم میں آگے بڑھتے چلے جائیں گے تو دنیاوی علوم میں پیچھے رہ جائیں گے، پھر مسلمان ڈاکٹر نہیں ملے گا، مسلمان انجینئر نہیں ملے گا، مسلمان فوجی نہیں ملے گا، مسلمان ایڈوکیٹ نہیں ملے گا، مسلمان افسر نہیں ملے گا، مسلمان پولیس والا نہیں ملے گا، اگر صرف دینی میدان میں آگے بڑھتے چلے جائیں گے تو دنیاوی میدان خالی ہو جائے گا۔ اسی طرح سے اگر دینی تعلیم کو، جیسے کہ عام طور پر ہوتا ہے کہ دینی تعلیم معمولی طور پر حاصل کر لی گئی اور عقل، شعور، سوچ سمجھ اسلامی، فکر اور نظر اسلامی نہ بن سکی اور اصلی تعلیم انہوں نے حاصل کر لی، جدید علوم حاصل کیے، بڑی بڑی ڈگریاں لے لی، تو یہ بھی دین اور اسلام کے لیے بڑی خطرناک چیز ہے۔ اس لیے دونوں کا بیلنس ہونا بہت ضروری ہے۔ چنانچہ ہم دیکھتے ہیں کہ قرآن مجید میں پیغمبروں کے جو واقعات ہم کو ملتے ہیں، اس میں تمام پیغمبروں نے اللہ تعالیٰ سے جو دعائیں کی ہیں اولاد کے سلسلے میں، تو صرف اولاد کے لیے دعا نہیں کی انہوں نے، بلکہ انہوں نے نیک اور صالح اولاد کی دعا کی۔ ہم اور آپ ابراہیم علیہ السلام کے بارے میں جانتے ہیں، ہر سال قربانی کے موقع پر ابراہیم اور اسماعیل علیہ السلام کے واقعات سنتے ہیں، قربانیاں دیتے ہیں، حج ادا کرتے ہیں۔ حضرت ابراہیم، اسماعیل اور حضرت ہاجرہ رضی اللہ علیہ السلام کے تمام سنتوں کو ادا کرتے ہیں، تو وہیں پر ہم کو تھوڑی دیر ٹھہر کر اس بات کے اوپر بھی غور کرنا چاہیے کہ جب ابراہیم علیہ السلام اپنی آخری عمر کو پہنچے، بڑھاپے کا وہ زمانہ آیا، اور پھر ان کو یہ احساس ہوا کہ دین کی دعوت کا یہ کام میرے بعد کون کرے گا، میری دعوت کی لمبا کا وارث کون ہوگا۔ چنانچہ انہوں نے اللہ تعالیٰ سے جب دعا کی تو صرف یہ دعا نہیں کی کہ اللہ مجھے بیٹا عطا کر۔ اب قرآن مجید میں اس دعا کے الفاظ ہم کو ملتے ہیں جو یہ بتلا رہے ہیں کہ ابراہیم علیہ السلام نے جب اللہ تعالیٰ سے دعا کی تو یہ سوچ کر دعا نہیں کی کہ مجھے ایک بیٹا ہوگا، میں اس کو پڑھاؤں گا اور لکھاؤں گا اور بڑا افسر بناؤں گا، بڑا بزنس مین بناؤں گا، بڑا آفیسر بناؤں گا، یا ڈاکٹر انجینئر بناؤں گا، یا فارماسسٹ بناؤں گا۔ نہیں، بنیادی طور پر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اس زمانے میں جو دعا کی وہ یہ تھی، ربی حب لی من الصالحین، اے اللہ مجھے نیک اور صالح لڑکا عطا کر۔ اور اس دعا کی قبولیت کے نتیجے میں اللہ تعالیٰ نے جواب دیا، فبشرناہ بغلام حلیم، ہم نے ان کو ایک بردبار لڑکے کی خوشخبری دے دی۔ یہی نہیں، بلکہ جب حضرت ابراہیم و اسماعیل علیہ السلام نے کعبۃ اللہ کی تعمیر مکمل کر لی تو اس موقع پر بھی ان دونوں حضرات نے اللہ تعالیٰ کے حضور میں جو دعا کی وہ اس طرح سے تھی کہ اے اللہ ہماری طرف سے اس کو قبول فرما اور ہم کو، ہماری اولادوں کو مسلمان بنا۔
तो इस्माइल अलैहि सलाम ने भी अपनी औलाद के मुसलमान होने के लिए, नेक और साले होने के लिए दुआ की। इब्राहिम अलैहि सलाम ने भी अपनी औलाद के नेक और साले होने के लिए दुआ की। इसी तरह कुरान मजीद में हजरत याकूब अलैहि सलाम के बारे में आता है कि जब उनके इंतकाल का वक्त करीब आया तो अल्लाह ताला ने सवाली अंदाज में पूछा है और वह अहवाल बयान किए हैं, अंतुम तुम शुहदा इज़ हज़र याकूब अल-मौत, क्या तुम उस वक्त वहां मौजूद थे जबकि याकूब अलैहिस्सलाम को मौत आ रही थी। इज़ क़ाल लिबनीही, जब उन्होंने अपने बेटों को जमा किया और उनसे कहने लगे, मा तअबुदून मिन बादी, कहे मेरे बेटों बताओ मेरे बाद तुम किसकी इबादत करो। तो बेटों ने अपने बाप के सवाल के जवाब में कहा, مَتَعْبُدُونَ مِنْ بَعْدِي قَالُوا نَعْبُدُ إِلَٰهَكَ وَإِلَٰهَ آبَائِكَ إِبْرَاهِيمَ وَإِسْمَعِيلَ وَإِسْحَاقَ وَنَحْنُ لَهُ مُسْلِمُونَ। उन्होंने कहा कि अब्बा जान आप फिक्र मत कीजिए, आपके बाद भी हम उसी माबूद की इबादत करेंगे जिस माबूद की इबादत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने की, इस्माइल अलैहिस्सलाम ने की, इसहाक अलैहिस्सलाम ने की। तो यहां पर भी हमको मालूम होता है कि जब कोई अल्लाह का नेक बंदा, जब कोई पैगंबर दुनिया से रुखसत हो रहा होता है तो बुनियादी तौर पर औलाद के बारे में उसको जो फिक्र लाभ होती है वो ये है कि हमारे बाद हमारी औलाद अपने दीन इस्लाम के ऊपर कायम रहेगी कि नहीं रहेगी, ये सबसे अहम तरीन फिक्र है। तो दोनों चीजों का लेकर चलना बहुत जरूरी है। इस वक्त हमारी सोसाइटी दो हिस्सों में तकसीम होकर चल रही है और जमाने से चल रही है, बावजूद ये कि इस तरफ तवज्जो दिलाई जा रही है लेकिन फिर भी ये खला, ये गैप फिलअप होता हुआ नजर नहीं आता कि जो लोग दीनी तालीम हासिल कर रहे हैं वो दीनी तालीम ही के अंदर और जो असली तालीम हासिल कर रहे हैं वो असली तालीम ही के अंदर मत। असली तालीम याफ्ता लोग दीनी समझ बूझ और इस्लामी सोच और फिक्र से महरूम नजर आते हैं आमतौर पर, इल्ला माशाअल्लाह। लोग हैं जो फिक्र शोर रखते हैं लेकिन उनकी तादाद बहुत कम है, नेग्लिजिबल है उनकी तादाद। और जो दीनी मदरसों में पढ़ रहे हैं, आलिम बन रहे हैं, हाफिज बन रहे हैं, अल्हम्दुलिल्लाह बड़े बड़े दीनी कारनामे अंजाम दे रहे हैं लेकिन वो असली उलूम से बिल्कुल बेबहरा होकर चलते हैं। नतीजा यह है कि यह गैप बढ़ता चला जा रहा है। इसीलिए अहले नजर ने बताया है कि मुसलमान जब तक दोनों को साथ लेकर नहीं चलेंगे इस्लाम की सरबुलंदी का तसव्वुर नहीं किया जा सकता, मुसलमानों की सरबुलंदी का तसव्वुर नहीं किया जा सकता। अब दोनों का अलहदा जायजा लेने की जरूरत है। अहवाल कुछ इस तरह से अजीब व गरीब है कि एक तबका जो असली तालीम ही के धुन में लगा रहता है कि बच्चे को इब्तदाई से असली स्कूल में दाखिला दिया गया और जो मुतमक्किन तबका है, रिच पर्सन है, पैसे वाले लोग हैं, उनको तो यही भूत सवार है कि आला मेयार का मदरसा होना चाहिए, हाई स्टैंडर्ड की थिंकिंग होती है। बड़ी फैमिली है, डॉक्टर्स हैं, इंजीनियर्स हैं और लॉयर्स हैं, एनआरआईज हैं, बड़े बड़े बिजनेसमैन हैं, करोड़पति किस्म के लोग हैं, उनका सोचने का अंदाज ये है कि कुछ भी हो जाए हमको मिशन स्कूल में बच्चे को दाखिला दिलाना चाहिए। नतीजा ये है कि मुल्क भर के तमाम मिशन स्कूलों में मुसलमान बच्चों की बड़ी भारी तादाद जो वहां पर तालीम हासिल करने के लिए जाती है, उनको मुंह मांगी फीस दी जाती है, मुंह मांगा डोनेशन दिया जाता है और उनके जो शरायत है, जो टर्म्स एंड कंडीशन है उसको 10% फुलफिल किया जाता है, उसके अंदर किसी किस्म का कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं होता। अगर मैनेजमेंट कहता है कि बच्ची को स्कर्ट के ऊपर ही आना चाहिए तो आप उसको सलवार या पजामा पहना के नहीं भिजा सकते, आपको लाजिम है कि स्कर्ट के ऊपर भिजाएंगे, चाहे बच्ची बालिग क्यों ना हो गई, हाई स्कूल के अंदर आ गई है, सीने बुलूक को पहुंच गई है, लेकिन स्कर्ट पहनना कंपल्सरी है। इसी तरह से तहजीब तालीम अपने साथ तहजीब भी लाती है, तालीम और तहजीब अपने साथ सोच और फिक्र भी लाती है, ज़हनियत साज़ी भी करती है।
और जब हम देखते हैं कि किसी मैनेजमेंट के साथ मिशन का लफ्ज लग जाता है, तो मिशन का मतलब ही यह है कि उनका एक एम है, एक गोल है, उनकी मिशनरी यही है कि वो लोगों को अपने मजहब की तरफ लेकर आए, अपने मजहब में दाखिल करें या अपने मजहब के करीब करें या उनके मजहब से कम से कम दूर करके छोड़ें। ये तीन स्टेप होते हैं क्रिश्चियन मिशनरी स्कूल के, ये तीन बुनियादी उसूल, चाहे वो हिंदू स्टूडेंट्स हो, चाहे मुस्लिम स्टूडेंट्स हो, या कोई और मजहब के मानने वाले, उनका तो मिशन यही है कि हम क्रिश्चियनिटी को फैलाएंगे, उसी को प्रोपोगेट करेंगे, तो उसी को बुनियाद बना के वो चलते हैं। उनकी सोच और उनकी समझ और उनकी प्लानिंग, उनका मंसूबा और उनकी पॉलिसी यही होती है कि हमको लोगों को क्रिश्चियन बनाना है। नतीजा ये होता है कि तहजीबी तौर पर लिबास के एतबार से, उठने बैठने के एतबार से, और आपस में मिलने के दौरान मिशन के एतबार से, हर हर चीज उनको क्रिश्चियन कल्चर की सिखाई जाती है। अब ये बच्चे होते हैं जो सलाम नहीं जाते, उनको गुड मॉर्निंग, गुड आफ्टरनून, गुड इवनिंग, और थोड़ा बड़े होके थोड़ा और मॉडर्न हो गए तो हाय हाय और बाय बाय शुरू हो जाता है। या फिर बच्चा छोटा सा है तो हमारे घरों में भी, मुसलमान घरों में, बच्चे को सलाम दुआ सिखाने के बजाय टाटा सिखाया जाता है, तो सोच और फिक्र सारी की सारी ईसाई या इंग्लिश हो जाती है। फिर खाने के जवाब से वो नीचे बैठकर खाना नहीं खाएगा, वो ऊपर बैठकर खाना खाएगा। ऊपर बैठ के खाना खाना कोई गुनाह नहीं है, लेकिन ये बात जरूर है कि क्रिश्चियनों का तरीका। और लिबास में आप देख लीजिए, चलने फिरने में देख लीजिए, उठने बैठने में देख लीजिए, निशिस्त बर्खास्त में देख लीजिए, हर चीज में उनके अंदर वो कल्चर राइज होता चला जाता है। और शायद ही कोई घराना, शायद ही कोई फैमिली ऐसी बची होगी जिसके अंदर इसके कुछ ना कुछ असरात मौजूद ना हो, तो उनका मिशन ही यही। फिर इसके बाद जब आगे बढ़ते हैं, जब वो तालीम हासिल करके 10-12 साल स्कूल में और 5-6 साल कॉलेज में या किसी प्रोफेशनल कॉलेज के अंदर तालीम हासिल कर लेते हैं, तो उनका जहन 90% तक क्रिश्चियनिटी से मुतासर हो जाता है। वो नॉमिनल मुस्लिम बाकी रह जाते हैं, और देखा यह जाता है कि कभी कभी नमाज पढ़ ली, कभी रमजान के कुछ रोजे रख लिए, कभी अपने इस्लामी शिनाख्त का कभी कभी इजहार कर दिया, फिर उसके बाद आम जिंदगी वैसे गुजारते हैं जैसे क्रिश्चियन लोग गुजारते हैं। मैंने इससे पहले भी कुछ मिसालें आपके सामने पेश की थी, एक बार फिर से याद कीजिए और आप खुद भी अपने तौर पर मुशाहिदा करते रहिए, देखते रहिए लोगों को, हो सकता है कि हम में से हम खुद उसके कहीं ना कहीं शिकार हो चुके हों। यहीं पर हमारे एक फ्लैट में एक किराएदार रहते थे, उनके मकान में देखा गया कि काबतुल्लाह की तस्वीर के साथ ईसा अलैहिस्सलाम की तस्वीर भी, जो ख्याली तस्वीर है, उन्होंने लगाकर रखी, और उनके एंट्रेंस के दरवाजे के ऊपर एक सलीब का निशान लगा दिया उन्होंने, लकड़ी का बनाकर सलीब का निशान, क्रॉस, और एक स्टिकर लगा दिया जिसका मतलब यह था कि हमारे तमाम गुनाहों को क्राइस्ट की वजह से माफ कर दिया गया है, क्राइस्ट को जो फांसी दी गई उसकी वजह से हमारे तमाम गुनाह माफ हो गए। हालांकि वो साहब मुसलमान है, उनको मकान दिया गया था मुसलमान होने की बुनियाद पर, उनसे पूछा गया कि आप तो मुसलमान हैं, ये काबे की तस्वीर के साथ ये ईसा अलैहिस्सलाम की तस्वीर के क्या माने, तो कहने लगे मुस्ता आप उसको कुछ बुरा मत बोलिए, हमारा जो कुछ भी चल रहा है असल में उसी की वजह से चल रहा है। तो उनके जुमले से पता चल रहा था कि इस्लाम के मुकाबले में क्रिश्चियनिटी के ऊपर उनका यकीन ज्यादा है। ये एक मिसाल है, और उलमा ने अपने तजुर्बे तो और बहुत ज्यादा बयान किए हैं। फिर जुल्फिकार साहब पाकिस्तान के बड़े आलिमीन हैं, हाल ही में हैदराबाद का दौरा भी उन्होंने किया, उन्होंने अपनी किताब में वाकया लिखा है कि अमेरिका में एक फैमिली है और बड़ी पैसे वाली फैमिली, उन्होंने अपने बच्चे को हायर एजुकेशन के लिए एक मेडिकल कॉलेज में दाखिला दिला दिया, बच्चा पढ़ लिख कर डॉक्टर बन गया, लेकिन उसका तौर शरीर पूरा क्रिश्चियन हो गया, उसको इस्लाम से नफरत हो गई, इस्लाम की कोई निशानी उसको पसंद नहीं आने लगी, दाढ़ी से नफरत करता, वो नमाज से नफरत करता,
वो मुसलमानों से नफरत करता, वो कुरान से नफरत करता, वो पैगंबर इस्लाम से नफरत करता हुआ नजर आने लगा। तब आप बहुत परेशान हो गए। उन्होंने सोचा कि कोई ना कोई तदबीर करनी चाहिए ताकि ये सुधर जाए, ये इस्लाम पर कायम हो जाए, इसका ईमान दुरुस्त हो जाए। वक्त क्योंकि हाथ से निकल चुका था। अब वो मुखालिफ इस्लाम ज़हनियत का ऐसा पक्का हो चुका था कि उसको बदलना मुमकिन नहीं था। उन्होंने एक तदबीर ये की कि कम से कम इसको लेकर उमरे के लिए मक्का चले जाए। चुनांचे उन्होंने वीजा वगैरह हासिल किया और अमेरिका से उमरे के लिए मक्के के पास मक्के में आए। हरम शरीफ के अंदर दाखिल हुए, काबे के दरवाजे के सामने उसको खड़ा किया और उमरे के सारे अरकान उसको बताकर उमरा करने के लिए कहने लगे। कहा गया तो लड़के ने कहा कि मुझे उमरा करना नहीं है, आप उमरा कर लीजिए, मैं तो उमरा नहीं करूंगा। माँ बाप ने उमरा अदा किया, काबे के दरवाजे से वो लड़का बगैर उमरा किए के वापस अमरीका आ गया। फिर जुल्फकार साहब ने लिखा है कि जब उनकी मुलाकात हुई उस लड़के से तो उन्होंने उस बच्चे से गुफ्तगू की और अल्लाह ताला ने हजरत को काफी सलाहियत अदा की। वो खुद एक इलेक्ट्रिकल इंजीनियर है। उन्होंने जब बच्चे से गुफ्तगू की तो ये राज पाठ हुआ कि दौरान तालीम एक मरतबे उसका एक यहूदी से उसकी मुलाकात हुई और उस यहूदी से सिर्फ 10 मिनट की मुलाकात ऐसी हुई कि उस 10 मिनट की मुलाकात में उस यहूदी ने उस बच्चे को मुर्तद बनाने में कामयाबी हासिल और इस्लाम के खिलाफ उसके जहन में ऐसे शुबात पैदा कर दिए कि उसको इस्लाम और काबा और मदीना और कुरान और खुदा रसूल से नफरत पैदा हो गई। तो इसी को बुनियाद बनाकर हजरत ने लिखा है कि अगर उस्ताद किसी को सही मिल जाए तो उस्ताद किसी को बाइबल पढ़ाकर भी मुसलमान बना सकता। अगर उस्ताद मुत्तकी है, परहेजगार है, उसका ईमान कामिल और पुख्ता है तो वो बाइबल पढ़ाकर भी किसी को मुसलमान बना सकता है। और अगर उस्ताद मुशरिक है, यहूदी है, काफिर है, क्रिश्चियन है, उसका जहन मुखालिफ इस्लाम है तो वो बच्चे को कुरान पढ़ा के भी मुशरिक बना सकता है। इसलिए तालीम का बड़ा गहरा असर होता है बच्चों के ऊपर। इन वाकयात को जहन में रखते हुए, इन मिसालों को जहन में रखते हुए मैं और आप जायजा लें अपने हालात का, अपनी औलादों का, अपने इंस्टीट्यूशन का, अपने स्कूल और कॉलेजेस का। क्योंकि एक तालीमी साल खत्म होकर दूसरा तालीमी साल शुरू होने जा रहा है। कई लोग ऐसे हैं जो बिल्कुल इब्तदा में छोटे छोटे बच्चों को अपने तालीम के लिए स्कूल और कॉलेज स्कूल के अंदर दाखिला दिलाने की फिक्र में, और कुछ ऐसे हैं जो स्कूली तालीम मुकम्मल करके कॉलेज में दाखिलों के सिलसिले में परेशान है। ये मौका है कि इस वक्त हम अपने बच्चों के मुस्तकबिल का सही फैसला करें। असली तालीम के अंदर ये बात जरूर है कि हमको आगे बढ़ना चाहिए, लेकिन साथ ही साथ अपने दीन और ईमान की हिफाजत उससे बढ़कर जरूरी है। इसकी तरफ तवज्जो देने की बहुत ज्यादा जरूरत है। मैं हमेशा यह आपको मशवरा देता हूं कि कम अज कम बच्चों को मुस्लिम मैनेजमेंट स्कूल में दाखिला दिलाई, कम अज कम मुस्लिम मैनेजमेंट में दाखिला दिलाए। क्रिश्चियन मैनेजमेंट में हालत ये होती है कि बच्चे को सुबह से शाम तक कुछ मखसूस किताबें स्कूल ही में पढ़ाई जाती है और वो वहीं पर ले ली जाती है, उन्हीं के पास रख ली जाती है, घर को ले जाने के लिए देते भी नहीं, लेकिन दिन भर उनकी जहन साजी होती है। जब एक यहूदी 10 मिनट की मुलाकात में एक मुसलमान बच्चे को मुलहिद बना सकता है तो 10 साल 15 साल 20 साल अगर हमारे बच्चे गैरों के इंस्टीट्यूशन पर रहेंगे तो फिर उनके दीन का क्या होगा, इसका नजर लगाना बहुत मुश्किल है। यही नतीजा है कि सलमान रुश्दी पैदा होता है, तस्लीमा नसरीन पैदा होती है और मुसलमान नाम रख के, मुसलमान माँ बाप की औलाद होके, मुसलमान खानदानों में पैदा होके ये लोग इतने इल्हाद के आदि हो जाते हैं कि वो पैगंबर इस्लाम के ऊपर तनकीद करने लगते हैं और पूरी दुनिया के मुसलमानों के लिए लंगोहार बन जाते हैं। ये वो बुनियादी मसला है जिसकी तरफ तवज्जो देने की जरूरत है। बहुत से लोग अल्हम्दुलिल्लाह इस तरफ तवज्जो देते हैं, ऐसा नहीं है कि नहीं है, लेकिन मजीद तवज्जो की जरूरत है। जो लोग फिक्रमंद हैं, ऐसी भी बहुत सी मिसालें सामने आती। रिश्ता हमारे
मुसल्लियों में से एक बुजुर्ग साथी ने मुझे तवज्जो दिलाई कि ऐसा नहीं है कि सारे मुसलमान ऐसे हो गए, बल्कि बहुत से ऐसे लोग हैं जो इंतहाई मुखालिफ माहौल में रहते हुए भी अपने दीन के ऊपर पुख्तगी के साथ कायम अपना काम अंजाम देते हैं, 12 घंटे 14 घंटे की ड्यूटी करते हैं अमेरिका में, कनाडा में और दुनिया के दूसरे गैर मुस्लिम ममालिक में, क्रिश्चियनों के दरमियान में रहते हैं, यहूदियों के दरमियान में रहते हैं, लेकिन उसके बावजूद कभी उनकी नमाज नहीं छूटती। वो अपने दीनी शिनाख्त के साथ काम करते हैं, मजहबी शिनाख्त के साथ काम करते हैं, वीक एंड को पूरी तरह से यूटिलाइज करते हैं। जब भी उनको हफ्तेवारी छुट्टी मिल जाती है तो वो लहू लाइट के अंदर, सिनेमा बिनी के अंदर, म्यूजिकल प्रोग्राम के अंदर अपना वक्त जाया नहीं करते, बल्कि सुबह से शाम तक वो फिक्र में लगे रहते हैं, इस्लामिक सेंटर के ऊपर जमा होते हैं, कुरान का दर्स देते और सुनते हैं, और टीम के ऊपर बहस मुबाशा करते हैं, मुतालिया करते हैं, स्टडी करते हैं, और फिर दीन के काम को, दीन के काज को आगे बढ़ाने की फिक्रों के अंदर लगे हुए रहते हैं। काबिले मुबारकबाद है ये लोग, और ऐसा भी एक तबका है, लेकिन ये बहुत कम। हम लोग हिंदुस्तान में हैं और यहाँ पर हमको अल्हम्दुलिल्लाह मजहबी आजादी हासिल है। इस्लाम सेक्युलरिज्म की तालीम तो नहीं देता, लेकिन मुसलमानों के लिए सेक्युलरिज्म एक गनीमत का दर्जा जरूर रखता है। इस्लाम तो गालिब होने वाला मजहब है, हमारी तो जिम्मेदारी ये है कि हम इस्लाम को गालिब करने के लिए कोशिश और जद्दोजहद करें, लेकिन ये कोशिश और जद्दोजहद उस वक्त हो सकती है जबकि हम उस पोजिशन में आए। यहाँ तो हम डिफेंसिव पोजिशन में चल रहे हैं, मुदाफियाना अंदाज में चल रहे हैं कि अभी तो हम खुद इस्लाम से ऊपर कायम नहीं, और जो इस्लामी उसूलों पर हम कायम हैं वो भी हमेशा खतरे में नजर आते हैं। कितने ऐसे मसाइल हैं कि मुसलमानों को मजहबी तौर पर परेशान किया जाए, जिस्मानी तौर पर परेशान किया जाए, माली तौर पर, माशी तौर पर परेशान किया जाए। ऐसे संगीन हालात में सेक्युलरिज्म को गनीमत समझा जा सकता है, जहां पर कम अज कम अपने मजहब पर हमको चलने की आदत है, इसको इस्तेमाल किया जाना चाहिए। और हम मुसलमान रहे, हमारे बच्चों को मुसलमान बनाए, आने वाली नस्लों की फिक्र करें, उनको कुरान की तालीम दें, बुनियादी मसाइल उनको बताएं। इतना अफसोस होता है कि बहुत से लोग हैं, बहुत से बच्चे हैं, बाद मतलब बड़े भी समझ में आते हैं कि इनको भी दीनी तौर पे कुछ मालूमाती आती थी, नमाज के लिए आते हैं। कई ऐसे नमाजी हैं जो पुराने नमाजी हो चुके हैं, लेकिन सब में कैसे खड़े होना उनको आता है। आते हैं, पंखा जहां दिखता है उसके नीचे ठहर के रकात बांध देते, बगैर पंखे के रकात नहीं बांधते, जबकि सब बनाने का तरीका ये बताया गया है कि पहली सब मुकम्मल हो गई तो दूसरी सब ईमान के ठीक पीछे से शुरू होनी चाहिए, और फिर उसके बाद जैसे जैसे लोग आते जाए तो एक राइट में आए, एक लेफ्ट में आए, एक राइट में आए, एक लेफ्ट में आए, तो सेंटर जो होता है सबका, वहां से सब बनती है। और बारहा सब बनाने के लिए यह भी तवज्जो दिलाई जाती है कि कांधे से कांधा मिलाइए, इमाम में तो हमेशा ऐलान होता है, और बड़ी जमात जब होती है उस वक्त तो यकीनन ऐलान होता है कि सबों को सीधा कीजिए, कांधे से कांधा मिलाइए, दूर दूर मत हो जाइए। लेकिन इसके बावजूद आम नमाजों में तो ये मुशाहदे में आता है कि लोग एक दूसरे से अलग होकर खड़े होते हैं, गैप रहता है सफों के अंदर, दूर दूर ठहरते हैं। तालीम यह दी गई है कि एक दूसरे को टच करके ठहरे, कांधा कांधे से मिलाए, और अगर कोई कांधा मिलाने के मुकाबले में पैर मिलाकर ठहरना चाहता है तो मसाइल में और मसलकों में थोड़ा सा इख्तलाफ, इसको बर्दाश्त कीजिए। कभी यह देखा जाता है कि कोई नौजवान दूसरे मसलक का, शाफई मसलक का है, अहले हदीस का है, कोई और मसलक का है, वो पैर चीर के ठहर गया और उसके बाद वो हनफी साहब पैर सीधा करके ठहरे हुए हैं, तो वो पैर उसको लगा तो बालू के मुसल्ली चिल्लाने लगे, ये क्या पैरा लगा रहे, तुम नमाज पढ़ने आए, तमाशा करने, झगड़ा शुरू हो गया। ऐसा झगड़ा भी होना चाहिए, ये भी जिहालत की अलामत होना ये चाहिए कि हम मुसलमान एक दूसरे को बर्दाश्त करें, एक दूसरे के मसलक की कदर करें। अगर हम मस्जिदों के अंदर लड़ने लग जाए छोटी सी बात के ऊपर, एक दूसरे को अश्लील पड़े, तो वो नौजवान, वो बच्चे जो एक अच्छे जज्बे के तहत मस्जिदों में आए हुए हैं, वो मस्जिदों में भाग जाए। अलबत्ता बहुत छोटे बच्चे नादान जो है उनको मस्जिदों में नहीं लाना चाहिए, इसमें भी बड़ी विपराज तफरीक का शिकार हो जाते हैं हम।
लोग हरम वगैरह की मिसालें देते हैं, हरम शरीफ का मामला अलग है, वहां बड़ा हरम होता है, बड़ा मजमा होता है, अपने बच्चों को साथ ले जाते हैं, सब लोग अपने बच्चों को साथ रख के नमाज पढ़ते हैं। लेकिन आम मसला यह है कि मस्जिदों को छोटे बच्चों से दूर रखने का हुक्म किया गया। कैसे बच्चे जो अपने पेशाब पखाने की का सेंस नहीं रखते, अगर वो मस्जिदों में आ जाएंगे तो फिर मस्जिद के गंदा होने का इम्कान। चलिए कम अज कम इतना शोर आ गया कि वो कोई गंदगी तो नहीं करेंगे, लेकिन शरारत जरूर कर सकते हैं। इधर जमा शुरू हुई और पीछे बच्चे हंगामा करने लगे, उधर खेल रहे, कूद रहे, मार रहे, हंसी मजाक ये काटा चल रहा, और इधर सामने सारी नमाज डिस्टर्ब हो रही। तो ऐसी सूरत में भी बच्चों को माँ बाप अपने साथ लाए, जो बड़े हैं वो साथ लाए, उनको तरबियत करें और उनको समझा बुझाकर सिखाकर पीछे की सबसे खड़ा करें। ये तरबियत कौन करेगा? और अगर कोई साहब किसी बच्चे की गलती के ऊपर मुतवज्जे करें तो बड़ों को बुरा नहीं मानना चाहिए। इसमें भी ये देखने आता है कि छोटे बच्चों को बुरा टोक दिया कोई तो उनके बड़े लड़ने के लिए आ जाते। एक जगह देखा गया कि छोटे बच्चे को टोका गया कि भाई आप इतने छोटे बच्चों को क्यों लाए, और पहली सब में लेकर ठहर गए। तो उनसे कहा गया कि आप छोटे बच्चों को पहली सब में लेकर मत ठहरिए, ये बच्चे को समझा के पीछे की सब में खड़ा कीजिए। तो कहने लगे क्या क्या मैं मस्जिद को नहीं लाया तो बच्चे को मंदिर को लेके जाऊं, किसी चर्च को लेके जाऊं, ये चाहला ना अल्लाह, ऐसा नहीं होना चाहिए। बल्कि जिस बात की तरफ मुखलिसाना मशवरा दिया जा रहा है, तवज्जो दिलाई जा रही है, उसको कबूल करना चाहिए। लेकिन हम लोग लड़ने के लिए आ जाते हैं और ऐसी सूरत हाल पेश आती है। ये सब चीजें इसलिए है कि बुनियादी तौर पर हमारी इस्लामी तरबियत नहीं, जिसके नतीजे में सारे मसाइल पेश आते हैं। तो हाजरीन किराम में अर्ज कर रहा था कि दौरे हाजिर में दुश्मनों का मुकाबला करने के लिए अगर तैयार होना है तो दोनों तरीके से मुसलमानों को आगे बढ़ना पड़ेगा, असली तालीम भी हासिल करना, दीनी तालीम और दीनी तरबियत भी हासिल करना है जरूरी। और दौरे हाजिर में इस आयत का मतलब ये होगा وَأَعِدُّوا لَهُمْ مَا اسْتَطَعْتُمْ مِنْ قُوَّةٍ مِنْ رِبَاطِ الْخَيْلِ تُرْهِبُونَ بِهِ عَدُوَّ اللَّهِ وَعَدُوَّكُمْ، کہ تم کو دشمنوں کے مقابلے میں اپنے آپ کو تیار رکھنا ہے گھوڑوں کے ذریعے سے، طاقت کے ذریعے سے، تاکہ اللہ کے اور تمہارے دشمن تم سے ڈرتے رہیں۔ اور ہر آدمی گھوڑے اور طاقت اور ہتھیار تو نہیں رکھ سکتا، لیکن تعلیم کا ہتھیار ضرور رکھ سکتا۔ اس لیے اگر ہم تعلیم کے میدان میں آگے بڑھیں، حکومت کے دیے ہوئے وسائل کو استعمال کریں اور آگے بڑھنے کی کوشش کریں تو انشاءاللہ بہت سی راہیں کھل سکتی ہیں۔ ایک بڑا طبقہ ہے ہمارے درمیان میں جو پہلے سے اپنی راہوں کو محدود کر دیتا ہے، سوچ اور فکر ان کی بالکل محدود، ہم نہ جا کر سکتے، بھائی اپنے بچے نہیں پڑھ سکتے، وہ بچے کو کام پہ لگا دیا، دکان لگا کے دے دیا، یہ کر دیا، وہ کر دیا، یہی انداز۔ سرکاری مدارس میں بے شمار رعایتیں دی جا رہی ہیں، ان کو کھانا فری ہے، کپڑا فری ہے، کتابیں فری ہے، پڑھنے لکھنے کا سارا سامان فری ہے، اور ان کے لیے بہترین لیبوریٹریز قائم کیے گئے ہیں، کمپیوٹر کی تعلیم کا انتظام ہے، کمپیوٹر انسٹرکٹرز ہیں، پریکٹیکلز ہیں، ساری چیزیں، بچے پڑھ رہے ہیں الحمدللہ، اسکول میں تو اچھی خاصی تعداد ہے۔ لیکن جب 10th کلاس کمپلیٹ کر لیتے ہیں تو 80-90% بچوں کا یہ سوچنے کا انداز ہے کہ ہم کو اس کے بعد نہیں پڑھنا ہے۔ لڑکیاں ہوتی ہیں اچھا پڑھنے والی، باصلاحیت لڑکیاں ہوتی ہیں، بہترین نمبر آپ سے 500 سے زائد نمبر آپ سے اسی کامیاب کرتی ہیں، لیکن اس کے فوری بعد یا تو ان کی شادیاں کر دی جاتی ہیں اور ان کو گھروں میں بٹھا دیا جاتا ہے۔ جبکہ صلاحیت والی لڑکی ہے، اعلیٰ تعلیم دلائی جا سکتی ہے، اس کو اسکالرشپ مل سکتے ہیں، فری ایڈمیشن مل سکتے ہیں، اتنی قابلیت ہے اس میں، لیکن اس کو چھوڑ دیا جاتا ہے۔ اور خاص لوگ جو ہے بس 10th کے بعد اپنی آخری سرحد 10th کلاس سمجھتے ہیں۔ سرکاری مدارس میں جو بچے پڑھتے ہیں ان کی بڑی تعداد ہے، تو ان کی بھی ذہنیت سازی کرنی چاہیے۔ الحمدللہ بہت سے آرگنائزیشن ہیں جو اس سلسلے میں توجہ دلاتے ہیں، کام کرتے ہیں۔ ہمارے متولی صاحب بھی ہر سال کوشش کر کے ولی قطب شاہ ریزیڈینشیل اسکول میں بچوں کو داخلے دلانے کے لیے کافی دوڑ دھوپ کرتے ہیں۔ بڑی محنت کے بعد بہت تھوڑے سے بچے ان مدارس میں، ان اسکول میں داخلہ لینے کے قابل بنتے ہیں، لیکن بہت سارے لوگوں کی توجہ نہیں ہے۔ مسائل تو ہر جگہ ہیں، آپ کو مسائل سرکاری مدارس میں بھی ملیں گے، ریزیڈینشیل اسکول میں بھی ملیں گے، کالجز میں بھی ملیں گے، اور پرائیویٹ میں بھی ملیں گے آپ کو۔
गवर्नमेंट के मसाइल अलग हैं, प्राइवेट के मसाइल अलग हैं, मसाइल के अंदर रहते हुए ही हमको तालीम हासिल करना, उससे भाग नहीं सकते। मसाइल तो खुद हमारे अपने घर के अंदर भी मौजूद है, क्या हम मसाइल की वजह से घर छोड़ के भाग जाते हैं? हर जगह मसाइल मौजूद, प्रॉब्लम हर जगह है, नाइंसाफियां हर जगह है, तास्तुब हर जगह है। इन सब हालात का मुकाबला करते हुए हमको आगे बढ़ने की जरूरत है। ऐसा नहीं है कि आप हजारों रुपये फीस देकर जिस कॉलेज में पढ़ा रहे हैं वह प्रॉब्लम नहीं है। फीस लेते हैं ना, इक्विपमेंट्स वहां पर प्रोवाइड किए जाते हैं, ना उनकी सही लेबोरेटरी होती है, ना उनके सही इक्विपमेंट्स होते हैं, ना उनकी फैकल्टी सही होती है। हालांकि बड़ी भारी फीस लेते हैं वो लोग, तो वहां पर हम कोई प्रॉब्लम नहीं बताते, उसके बावजूद भी अपने बच्चों को वहां भेजते हैं। अगर ऐसा कोई प्रॉब्लम गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशन के साथ होता है तो हम बहुत से मसाइल का रोना रो के तालीम छोड़ देते हैं। तो ऐसी बहुत सारी चीजें, मेरी गुफ्तगू का हासिल ये है कि हमको असली तालीम भी हासिल करना है और दीनी तालीम और सोच और फिक्र भी हमारी बननी है, ताकि हम दुनिया के अंदर आगे बढ़े और वो मसाइल जो आए दिन हमारे सामने पेश आते रहते हैं उसका हम सही तौर पर मुकाबला कर सके। नेशनल लेवल पे, लोकल लेवल पे, इंटरनेशनल लेवल पे, हर जगह इस चीज की जरूरत है। हम टेक्नोलॉजी को अपनाएं, टेक्नोलॉजी को अछूत न समझें। एक खास बात की तरफ तवज्जो दिलाते हुए बात खत्म करता हूं कि टेक्नोलॉजी के अंदर इलेक्ट्रॉनिक मीडिया भी एक बहुत अहम रोल अदा करता है। इससे पहले चंद महीने पहले हरम शरीफ के इमाम अब्दुर्रहमान सदैय ने इस तरफ तवज्जो दिलाई सारी दुनिया के मुसलमानों कि वो दुनिया के कोने कोने में अपने चैनल कायम करें। इस्लामिक चैनल होना चाहिए, इस्लामिक वेबसाइट होना चाहिए, उलमा की तकारीर, बयाना, दर्स कुरान, दर्स हदीस और इस्लाम के ऊपर उठाए जाने वाले सवाल का मौसन अंदाज में जवाब दिया जाना, ये सारे ऐसे काम है जिसको जराए अबलाग के जरिए से दुनिया के सामने आम किया जा सकता है। हमारे कितने उलमा के तकारीर है, एक जुमे का दिन आप ले लीजिए, हर जुमा में बहुत से ऐसे मसाजिद है बेहतरीन तकारीर होती है, लेकिन उसका कोई रिकॉर्ड नहीं होता, ना उसकी ऑडियो रिकॉर्डिंग होती है, ना वीडियो रिकॉर्डिंग होती है। नतीजा ये होता है कि वो बात वहां होती है वहीं खत्म हो जाती है। बड़ी बड़ी मसाजिद है, बड़े बड़े चोटी के उलमा है, बड़ी फिक्र अंगेज उनकी गुफ्तगू होती है, लेकिन वो वहीं महदूद होकर रह जाती है। होना ये चाहिए कि सारी चीजें महफूज हो, रिकॉर्ड हो, चैनल के ऊपर आए, इंटरनेट के ऊपर आए, वेबसाइट के ऊपर आए। दुनिया के किसी कोने से बैठकर कोई आदमी किसी से कुछ इस्तेफादा करना चाहता हो तो उसको मौका हासिल हो, तो इंशाल्लाह दीन के बलाहत का, दीन के पहुंचाने का एक बहुत बड़ा हक अदा किया जा सकता है। इस सिलसिले में उलमा में बड़ा इख्तलाफ पाया जाता है, बहुत सारे उलमा इसमें इख्तलाफ करते हैं और मस्जिद के अंदर कोई रिकॉर्डिंग सिस्टम के इख्तलाफ के नतीजे में ये चीज आम नहीं हो पा रही है। ये मेरा अपना ख्याल है, किसी को इस पर इख्तलाफ हो सकता है, लेकिन इसकी इफादियत के सिलसिले में बहुत से उलमा ने तवज्जो दिलाई है। मौलाना खालिद सैफुल्लाह रहमानी साहब जो हैदराबाद के मशहूर, बल्कि आलम इस्लाम के मशहूर फकीह समझे जाते हैं, उनका ताल्लुक है हैदराबाद से लेकिन आलम इस्लाम के लिए मशहूर फकीह हैं। उन्होंने भी गुज़िश्ता जुमों में दो चार मज़ामीन लिखे हैं, तवज्जो दिलाई है कि मॉडर्न टेक्नोलॉजी को इस्तेमाल करने के लिए उलमा को तवज्जो देनी चाहिए, गौर करना चाहिए, मशवरा होना चाहिए, वर्कशॉप लगाया जाए, सेमिनार किए जाए, जहन साजी की जाए कुरान और हदीस की रोशनी में और इस्लामी तालीमात की रोशनी में, इस्लामी हुदूद में रहते हुए चैनल का और वेबसाइट का कैसे इस्तेमाल किया जा सकता है, तो उस पर गौर करने की जरूरत है। हाजिर ने किराम, ये चंद बातें थी जो हमारे और आपके लिए कह रहा।